हेलो गाइस, वेलकम टू कार्तिक यूट्यूब चैनल। और आज आपका भाई आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लाया है। वो खुशखबरी ये है कि आपको वीएन एप्लीकेशन क्या है तो पता ही होगा। उसमें एक दिक्कत थी साउंड की, है ना। जैसे कि हम कोई वीडियो एडिट करते हैं, उसमें साउंड ऐड करते हैं तो उसमें साउंड जो है वर्क नहीं करता, है ना। तो तुम्हारा भाई आज इस वीडियो में साउंड का जो प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन लेके आया है। तो इस वीडियो को एंड तक देखना। और प्लीज़, ये मैं भी नया यूट्यूबर हूँ तो आपकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें प्लीज़। और थैंक यू। कोई तरीका है भीख मांगने का? तो फ्रेंड्स, चलते हैं फ़ोन की स्क्रीन पर। और वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना, वरना आप बिल्कुल समझ नहीं पाओगे कि कैसे कैसे क्या करना है। तो आपसे ये रिक्वेस्ट है कि बिना स्किप करे वीडियो को एंड तक देखना। तो चलिए चलते हैं फ़ोन की स्क्रीन पर। सो फ्रेंड्स, अब हम आ गए हैं अपने फ़ोन की स्क्रीन पर। ये रहा वीएन एप्लीकेशन। ठीक है, हम इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद ये थोड़ा प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे, न्यू प्रोजेक्ट पे जाएंगे। न्यू प्रोजेक्ट पे जाके आपको जिस वीडियो पे भी एडिट करना है हम उसको चूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे कि मैंने इसको चूज़ कर लिया, नेक्स्ट किया। ठीक है, नेक्स्ट करने के बाद थोड़ा प्रिपेयरिंग कर रहा है। हो जाए यार, कितना टाइम लेगा। ठीक है, प्रिपेयर करने के बाद आ गए हम। पहले तो मैं इसका साउंड हटा देता हूँ ताकि आप सबको समझने में दिक्कत ना हो। ठीक है, 1 मिनट, वॉल्यूम इसका वो कर देता हूँ। ठीक है, बस इसमें जो दिक्कत आती है वो ये है, जैसे हम कोई साउंड, म्यूज़िक या साउंड या रिकॉर्डिंग कुछ भी ऐड करते हैं तो इसमें होता नहीं है। तो इसका बस एक सॉल्यूशन दे रहा हूँ आपको। जैसे कि मैंने ये इनमें सॉन्ग ले लिया, मैंने कोई सा भी, ये ज़िंदगी, ठीक है, सॉन्ग है, प्रोसेस ले रहा है। बस छोटा सा सॉल्यूशन है, बस आप इसको बिना स्किप करे देखते जाइए। आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा 2 मिनट में। बस ये प्रोसेस ले लिया। अब इस पर क्लिक करेंगे। अब इसका क्या करना है, इस पर क्लिक करने के बाद इस पर बीट का ऑप्शन दिख रहा है वो शायद आपको, ये बीट का रिप्लेस बीट वॉल्यूम दिख रहा है ना, इस पर बीट का ऑप्शन है। बीट क्लिक करेंगे तो हम थोड़ा सा इसको आगे करने के बाद इसकी बीट बना देंगे। ये ऐसे, ये थोड़ा थोड़ा गैप देना है बस आपको, थोड़ा थोड़ा। दोस्तों, ये ऐप जो है पर एक नंबर का, बस इसमें ये छोटी सी दिक्कत है। इसका सॉल्यूशन मैंने आपके लिए ला दिया है। बस आपको पता नहीं है शायद, पता नहीं, छोड़ यार। मैं ज़्यादातर जो वीडियो एडिट करता हूँ यूट्यूब के लिए इसी से करता हूँ, वीएन एप्लीकेशन से। बहुत अच्छा ऐप है, बस इसमें एक छोटी सी दिक्कत है, इसकी बीट लगा दो जितना अच्छा है, जितना मतलब आपका वो साउंड है उतना लंबा एंड तक ले चलो इसको। ठीक है, ताकि ये बीच में बंद ना हो जाए कहीं। बस होने वाला है। बस ऐसे बीट देते रहना जब तक, मतलब ये तो मैंने सॉन्ग चूज़ कर लिया इसीलिए इतना लंबा वो लग रहा है टाइम। अगर आप कोई रिकॉर्डिंग चूज़ करते हो तो उसमें जल्दी हो जाता है। अरे यार, कितना लंबा है, हो जा। बस दोस्तों, होने वाला है कितना यार, ये इतना लंबा तो नहीं होना चाहिए। लगता है 100 तक ले जाएगा। आप इसको थोड़ा स्किप कर सकते हो, तो ये 100 तक लेता है। अब तो ज़्यादा गैप दे रहा हूँ मैं। बस ये आ गया लास्ट, बस 107 तक पहुँच गया यार। ये सॉन्ग है इसीलिए इसमें ज़्यादा बीट डालने की ज़रूरत पड़ी मेरे को।
ये लास्ट में इतना, फिर इस पर राइट क्लिक करने के बाद अब हम इसको अगर ओपन करते हैं, मतलब प्ले करते हैं, तो इसका साउंड देखना आएगा। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? मोहब्बत। तो गाइस आपने देखा ये मैंने कैसे इसमें साउंड को ऐड किया। ये थोड़ा टाइम लगा पर हो गया। तो ये तो सॉन्ग था, इसलिए इसमें थोड़ा ज़्यादा टाइम लग गया। अगर आपको रिकॉर्डिंग ऐड करते तो इतना टाइम नहीं लगता। तो दोस्तों बस यही था इसका सॉल्यूशन। आप इसका बीट बना सकते हो। बीट बनाने के बाद हम बस इसमें ऐड कर दो, सॉन्ग हो गया। फिर आप इसको एक्सपोर्ट कर दो। एक्सपोर्ट करने के बाद यहाँ पे बस थोड़ा टाइम लेगा, पर थोड़ा वेट करना पड़ेगा आपको। एक्सपोर्ट जब तक मैं थोड़ा, तो फ्रेंड्स बस ये होने वाला है। 77 तक पहुँच चुका है। तो यार थोड़ा जल्दी हो जाए यार। 80 पहुँचने वाला है। 80 यार, नेट थोड़ा स्लो चल रहा है ना, इसीलिए। तो फ्रेंड्स बस ये होने वाला 97 98 तक पहुंच गया है। अब देखते हैं 99 और हो जा 100 हो जा। यार थोड़ा नेट स्लो चल रहा है मेरा, जो एरिया घिरा हुआ था ना, इसीलिए। अब इसको आप चाहे तो इसको कोई टाइटल देख के सेव कर सकते हैं, या फिर ऐसे सेव टू एल्बम भी कर सकते हैं। अब हम अपने एल्बम में जाके चेक करते हैं। देखो देखो आ गया, ये वीडियो एल्बम में सेव हो गया। तो फ्रेंड्स ये वीडियो हो गई कंप्लीट। अगर आपको कोई दिक्कत हो, अगर आपको कोई कुछ पूछना हो, कोई प्रॉब्लम हो, तो आप मेरे को यूट्यूब पे कमेंट कर सकते हैं। ये मेरा थोड़ा, अभी मैं थोड़ा नया हूँ वीडियो बनाने में, इसलिए थोड़ा हिचक रहा हूँ, थोड़ा डर भी लग रहा है। तो प्लीज़ फ्रेंड्स आप मेरे को सपोर्ट करो, ताकि मैं ऐसे ही और वीडियोस बनाते रहूँ।